جو چند آیات ہم پڑھیں گے ان میں سے پہلی آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی اور اس کا ترجمہ کیا. آیت ترجمے سے بالکل واضح ہے. اللہ رب العزت ایمان والوں کو بتا رہے ہیں کہ یہ ایمان والوں جب تم نے دین اسلام قبول ہی کر لیا ہے تو اب پورے پورے دل کے ساتھ اسے قبول کرو, پورے پورے دین اسلام کے حدود میں داخل ہو جاؤ, دین اسلام کے تمام احکامات کو تمام افعال کو اپنے سینے کے ساتھ لگاؤ. ان آیات کا شان نزول یا پس منظر یوں ہے کہ عبداللہ بن سلام, اسد بن قاب, حسین بن قاب, ابن یامین رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین, یہ حضرات پہلے یہودی مذہب رکھتے تھے, پھر اللہ نے انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائی. تو جب یہ ایمان لے کر آئے تو اب یہ دین اسلام پر بھی عمل کرتے تھے اور تورات پر بھی عمل کرتے تھے, کہ بھائی دونوں اللہ کے دین ہے, تورات پر عمل کر لیا تورات ٹھیک ہے, قرآن پر عمل کر لیا قرآن ٹھیک ہے. تو اللہ نے اس موقع پر یہ آیت نازل فرمائی کہ نہیں, دین محمدی نے, شریعت محمدی نے آ کر, دین اسلامی نے آ کر, قرآن نے آ کر پچھلی تمام شریعتوں کو, تمام کتابوں کو منسوخ کر دیا. اب صرف اور صرف شریعت محمدیہ, دین اسلام, تعلیمات قرآنیہ اور سنت نبویہ ہی کسوٹی ہیں, معیار ہیں, اسی کو سینے سے لگانا پڑے گا, اسی پر چلنا پڑے گا. ہمارے بہت سے مسلمان نئے ایمان کو لے کر آ گئے, وہ ایمان لائے ہوئے لیکن ان کا رہن سہن, بول چال, ان کی تہذیب, تمدن وہ غیروں کے ساتھ, کبھی کون سا ڈے منائیں گے, کبھی کون سی رات منائیں گے, کبھی نائٹ کلبوں کے اندر ہوں گے, نماز کی ایک بھی پڑھیں گے, مسجد کبھی نہیں آئیں گے, شکل و صورت غیر مسلموں کی طرح. پھر جب انہیں دین کی دعوت دی جاتی ہے, بھائی اور یہ سب کیا پر سختی کرو, دین میں سختی نہیں ہے, لا اکراہ فی الدین, بابا لا اکراہ فی الدین, دین میں سختی نہیں کا مطلب یہ کہ جب تک دین میں داخل نہ ہو تو سختی نہیں. آپ مسلمان نہیں کرے جو کر رہے ہیں, ہم آپ کو کچھ نہیں کہیں گے. اس کی بہت آسان سی مثال ہے, آپ اسکول کالج پڑھ کر آئے, جب تک آپ اسکول کالج کی دیوار سے بیل جو کرے سو کرے, اسکول کالج کو کیا لینا دینا. جب تک آپ فوج کی مرکز کی دیوار سے باہر ہیں, ٹریننگ سینٹر سے بیل جو کرنا ہے کرے, فوج کو آپ سے کیا لینا دینا. لیکن جب آپ اسکول میں داخلہ لے لیں, کالج میں داخلہ لے لیں, ٹریننگ کے لیے فوج میں فوج کو جوائن کر لیں, تو اب آپ ایک نظام کے اندر آئے. اب اچھا لگے یا برا, دل کو بھاگے یا نہ بھاگے, جو ان کے قوانین ہیں, جو ضابطے ہیں, اس پر عمل کرنا ضروری ہے. یہ نہیں کہہ سکتے کہ نہیں جی میں صبح نہیں اٹھ سکتا, میں آج ٹریننگ میں نہیں جا سکتا, میں اس ٹیسٹ کو آج کا پاس نہیں کر سکتا, میں آج یہ بہانے آپ نہیں چلیں. جب آپ دین اسلام کی حدود کے اندر آ گئے تو آپ دین پورا پورا, آپ کی شکل, آپ کی صورت, آپ کے کپڑے, آپ کا رہن, آپ کا سہن, آپ کا رسم و رواج, آپ کے طور طریقے, آپ کی شادی بیاہ, اسلام کے مطابق ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ نام تو دین اسلام ہے, ویسے تو بڑا اللہ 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 کا نبی, شادی آئے گا تو دھماکے بھی ہم کریں گے, جی بہت ایسا خوشی کا موقع ہے, تم ہماری خوشی خراب کرتے ہو. ویسے تو ہم مسلمان ہیں, عید ہمارا تہوار ہے, لیکن عید کا دن آئے گا تو سارے جہاں کے گناہ ہم کریں گے, اور ایسا تو ہمارے پیچھے پڑے ہوگی. عید کا دن ہے, خوشی کا دن ہے, بابا خوشی کا دن ہے, لیکن وہ خوشی سے اس طرح مناؤ جس طرح اللہ نے حکم دیا. اور ایسا داڑھی رکھے تھے, داڑھی تو دل میں ہونی چاہیے, عجیب عجیب کی بات نہیں, کیوں جی پردہ کہاں سے کر لے, جی پردہ تو دل کا ہونا چاہیے, پردہ تو آپ کا ہونا چاہیے. اور بابا یہ کسی مولوی کے احکام نہیں ہیں, یہ کسی مولوی کے فرامین نہیں ہیں, یہ اللہ اور اس کے رسول کا حکم ہے. اب پورا پورا اس پر چلنا ہے, پورا پورا اس پر عمل کرنا ہے, پورا پورا اسے دل کے ساتھ قبول کرنا ہے. یہ نہیں کہ جو دل کو پائے تمہارا دین اسلام اور جو دل کو نہ پائے تو جاؤ. اچھا یہاں ایک ذرا اور نقطے کی بات میں سن لیں, دین اسلام نے یہ کہا ہے کہ تم پورے پورے دین میں داخل ہو جاؤ. ہمارا معاملہ الٹ ہے, ہمیں دوسروں کو دین میں داخل کرنے کا بڑا شوق ہوتا ہے. اپنے بیٹے نماز ایک نہیں پڑھ رہے ہوں گے, لیکن دوسروں کے بیٹوں پر ہمیں نظروں کی ہوگی, اس کے بچے سینے نماز نہیں پڑھتے. ہمارے اپنے بچے پینٹ شرٹ پہن رہے ہوں گے, لیکن دوسرا کوئی بچے کے اندر پینٹ شرٹ پہن کر آ جائے اس کے پیچھے لگ جائے گا.
में नमाज नहीं होती। अपना बेटा अंग्रेजी बाल काट कर आएगा लेकिन दूसरे का बेटा अंग्रेजी बालों के साथ मस्जिद के अंदर आ जाए उसके पीछे पड़ जाए। अपनी बीवी एक पर्दा नहीं करेगी, अपनी बेटी एक पर्दा नहीं करेगी, लेकिन पड़ोसी की बीवी और बेटी पर हमारी नजर होगी, ये क्यों पर्दा नहीं करते ये? और बाबा वो क्या करते क्या नहीं करते वो उनका अपना दीन अमीर है, वो उनका मामला है, अल्लाह उनसे नहीं पूछेगा। सबसे पहले आप क्या कर रहे हैं इसको देखो। हमारे यहाँ है ना कि किसी पर आप उंगली उठाओ वो तीन उंगलियां आपकी तरफ होती है, तो आप दूसरों की जन्नतों का काम ठीक है वो करें, हम उससे मना नहीं करते, लेकिन दूसरों की जन्नतों का काम करने से पहले अपना काम करें कि आप अल्लाह ने आपको दीन में पूरा पूरा दाखिल होने का कहा है, आप पहले दीन में पूरा दाखिल हो, आप पहले रोल मॉडल बने, फिर आप अगले को दिखे क्योंकि आप ये काम क्यों नहीं कर रही है। हमें दूसरों को दीन में लाने का, दूसरों के ऊपर जो है ना दीन नाफिज करने का बड़ा शौक होता है, अगर चाहे हमारा ना सुबह दीन के मुताबिक ना शाम के दीन के मुताबिक, तो एक तो इस चीज पर जरा आप ध्यान करें। और आगे फरमाने वाला तब तबियत हुआत शैतान इन्नहु लहू अदुव्वुन मुबीन, शैतान के कदम पर कदम, शैतान की पैरवी, शैतान की मान के मत चलना, वो तुम्हारा बड़ा दुश्मन। तो अब एक तरफ दीन इस्लाम होता है, एक तरफ रसूल की सुन्नत होती है, और एक तरफ शैतान का रास्ता होता है, तो हम क्या करते हैं वो छोड़ो। यहाँ मस्जिद के अंदर आवाज आई आजान, अब एक तरफ अल्लाह के मुनादी ने मौसे ने आजान की, अल्लाह का मुनादी है, अल्लाह क्या अल्लाह की दीन की आवाज देने वाला है, वो आवाज दे रहे कि बाबा नमाज के लिए आ जाओ, बाबा नमाज पढ़ोगे तो कारोबार में बरकत होगी, नमाज पढ़ोगे तो सुकून मिलेगा, नमाज पढ़ोगे तो चैन मिलेगा, नमाज पढ़ो अल्लाह के साथ ताल्लुक है, नमाज पढ़ रहे तो अल्लाह के साथ बातें कर रहे हैं। फरमाया आदमी सबसे ज्यादा अल्लाह की गरीब उस वक्त होता है जब वो सजदे के अंदर होता है, नमाज पढ़ोगे सजदे में होगा अल्लाह की रहमत की गरीब हो। एक दिन शैतान वहां खड़ा होता है, तो नहीं नमाज के लिए चला जाएगा तो दुकान को देखेगा, नमाज का दौरान अगर चला गया तो कोई ग्राहक आ गया, और अल्लाह के बंदो तुम नमाज पढ़ो जो ग्राहक अल्लाह ने तुम्हारी किस्मत में लिखा है खुद तुम्हारे पास आ जाए। बालों का था एक दो दफा ऐसा बात किया, वो शॉपिंग सेंटर वगैरह जरूरत होती है बालों का चले जाते, तो वहां एक दो दफा मैंने देखे एक दुकान का पर लिखा होता मैं नमाज का था आदाब के साथ नमाज बंद कर, तो हमने कहा अब ले लें तो इसी से लेना है मेरे भाई, इससे जब नमाज का दुकान बंद करके तो हमने इसी से लेना है, नमाज पढ़ेंगे और वापस इसी के पास आए। तो इसी तरह आप नमाज में जब दुकान बंद करेंगे नमाज में निकलेंगे तो जो कहा अल्लाह ने आपके लिए लिखा हुआ है उसने वो आप ही के पास आया, और जो कहा अल्लाह ने आपकी किस्मत में नहीं लिखा हुआ आप दिल को क्या रात में पूरी दुकान खोल दे आप ऐसी हालत में, ये रिस्क अल्लाह की तकसीम है। अजीब बात है रिस्क देने वाला अल्लाह की जात, ये आप सबका ईमान, रिस्क में बरकत डालने वाली जात अल्लाह की, हम सब ये हमारा सब ईमान, लेकिन वही अल्लाह ये कह रहे हैं कि दुकान छोड़कर नमाज के लिए आओ तार में रिस्क में बरकत दूंगा, नमाज दुकान छोड़कर नमाज के लिए आओ तार में तुम्हें सुकून दूंगा। अब इस मौके पर नमाज में बरकत है, नमाज में कामयाबी, दुकान चलाने में हम कहते हैं जाओ बड़ा अपना काम, और फिर किला शिकवा भी करते हैं कि कारोबार में बरकत क्यों नहीं, दुकान में बरकत क्यों नहीं है, घर में परेशानियां क्यों है, मेरे दिल में सुकून क्यों है, क्यों नहीं है? तो इसलिए शैतान के रास्ते पर मत जाओ। ने शैतान से बचने के फिर मुख्तलिफ तरीके बताए कि कौन से तरीके हैं जो आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफा बैठे हुए थे तो ऐसे लकीरें की एक दाएं तरफ एक बाएं तरफ और एक सीधी, फरमाइए जो दाएं बाएं वाली लकीरें हैं ना ये शैतान की लकीरें, और जो बिल्कुल सीधी लकीरें ये मेरी सुन्नत है, ये लकीर ये रास्ता मेरी तरफ आने वाला है। क्या मतलब? शैतान का रास्ते टेढ़े पड़े उसमें सुकून नहीं, जैसे भूल भलैयों के अंदर आदमी जाता है गुम हो जाता है, शैतान के रास्ते पर जब भी जाओगे गुम होगे, बेचैनी होगी, परेशानी होगी। बाप के नंबर का तरीका बिल्कुल सीधा तरीका है, सुकून वाला तरीका है, जन्नत वाला तरीका। तो नबी अकरम हर मामले में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को देखो, शरीयत को देखो, कुरान को देखो। अगर कुरान एक तरफ है, नबी का फरमान एक तरफ है और आप उसे आकर चल रहे, तो आपने कुरान का रास्ता नबी का रास्ता छोड़कर शैतान का रास्ता अपना। शैतान से बचने के बहुत से तरीके, पहले तो आप किसी भी शेर को हम जब देखते हैं तो उसके मकासद को देखते हैं, उसका रिजल्ट क्या निकलेगा। कोई भी चीज मैं खरीदता हूं तो मैं सोचता हूं अगर मैं खरीदूंगा तो मुझे फायदा क्या होगा और मुझे नुकसान क्या होगा, तो अगर उस चीज में फायदा होगा तो मैं ले लूंगा और नुकसान होगा तो मैं बचूंगा, ये सही है क्या? शैतान जब आपका दुश्मन है, अल्लाह फरमा रहा है आपका दुश्मन है, तो उसका मकसद आपसे दुश्मनी करना है, उसका मकसद आपको जहन्नम के रास्ते पर डालना है। तो जब ये मकसद उसका पेश
और महल में उसकी आराम का है, यानी सबसे सीक्रेट जगह है। हैरान पकड़ लिया, अबे तू कहाँ से, तू कौन है? मुझे कहा छोड़ भाई, मैं जो भी हूँ छोड़ मुझे। मैंने कहा कैसे कैसे जाने दे, इतनी सिक्योरिटी के अंदर क्यों थे, तो अंदर कैसे आ गया, तू है कौन? उसने कहा बाबा जब छोड़ना नहीं है तो फिर मैं शैतान, सुन लीजिए शैतान तो नाम बनाता, तेरा काम तो नमाज से रोकना है, तेरा काम तो नमाज से गाफिल करना है, तो तू इतना नेक और बुजुर्ग कब से होगा कि मुझे नमाज क्यों पढ़ा? तो उसने कहा बाबा कल जो तुम्हारी आंख मैंने लगा दी थी, तुम्हारी आंख खुली थी, सुबह तुम उठे तो तुम कितना रोए कि अल्लाह ने तुम्हारे पिछले सारे गुनाह माफ कर दिए। तो मैंने कहा अगर आज भी आंख लग गई तो मैं तो खैर ही, मैं मेहनत करूँ कि गुनाह और किसी को अल्लाह गुनाह माफ करे। तो अगर मेरे बाण का मैं बाकी नाम बराधा तेरी नेकी में भी कोई ना कुछ शराब, तेरी नेकी में भी कोई ना कुछ शैतानी, तो वो हर हाल में दुश्मन है आपका। हर हाल तो मकासिद को देखो, जब आपके सामने शैतान का मकसद हो कि मेरा दुश्मन है, कभी भी आप उसके रास्ते पर दूसरा जो दोस्त का दोस्त, जो दोस्त का दोस्त होता है वो भी दोस्त होते हैं। भाई साहब कौन है ये? मेरे दोस्त के दोस्त थे, क्योंकि मुझे दोस्त अच्छा लगता है उसका दोस्त भी अच्छा लगता है। महबूब का जो महबूब होता है वो भी महबूब होता है, और जो दोस्त का दुश्मन होता है वो भी दुश्मन होता है। बाबा ये कौन है? ये हमारा रकीब है बाबा, ये इससे हमें इसके साथ हमारी इसलिए नहीं लगती कि ये हमारे दोस्त का दुश्मन है। शैतान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुश्मन है, शैतान अल्लाह के कुरान का दुश्मन है। एक मोमिन हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का दावा करे और फिर वो शैतान के रस्ते पर भी चले, जब इस चीज को पेश नजर रखोगे तो शैतान से अल्लाह बचने की तौफीक दे। तीसरा, शैतान की चालों को समझो। बाबा शैतान चाले चलता है, इतना के बड़ा है और हर आदमी से उसके मुताबिक चाल चलता है। नेक के सामने नेक है, बद के सामने बद। अब मैं मौलवी हूं, जहर शैतान कभी भी ढोल लाकर मेरे सामने मुझे घुमा नहीं देता, लेकिन फिर मरने से पहले ऐसा अमल करता है कि वो ठिकाना जहन्नम के बीच में चला जाता है, और बाद आदमी गुनाह करते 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 यहां तक उसका ठिकाना जहन्नम के बीच में बन जाता है। लेकिन मरने से पहले अल्लाह ऐसी तौफीक दे देता है कि ठिकाना जन्नत के बीच में होता है। हमें तो नहीं मालूम किसके दिल में क्या है। गाजी अलउद्दीन शहीद रहमतुल्लाह, जिसने राजमाल को मुर्दाड़ किया था, हमारी तारीख का बहुत बड़ा नाम, वो एक काम ही थे दानिशाही के, बस मैं उसकी कब्र की जात के लिए गया, तो उलमा कब्र की जात के लिए जा रहे हैं जब अल्लाह के दिन पर भी कुर्बानी देते। तो अब उनकी दाढ़ी थी और लकड़ लकड़ी का काम करते थे, लेकिन बस अताउल शाह बुखारी की तकरीर सुनी, जोश ईमानी दल में आया, उसका कहते राजपाल उस्ताद को जहनुम रसीद थे, इस जुर्म में फांसी पर का पंदा जुमा, आज पूरी दुनिया के लिए वो हीरो है। एक रात जेलर लिखते हैं वाकया कि मैंने गाजी अलउद्दीन शहीद अब जेल का वो हिस्सा बंद कर दिया है जहाँ उनको फांसी दी गई थी जिसने कैद की। जेलर कहता है कि मैंने देखा रात को एक रोशनी जेल के अंदर, मैं हैरान परेशान, या खुदा ये क्या हुआ, कहीं गाजी अलउद्दीन कहीं भाग तो नहीं गया, अंग्रेज से हुकूमत है तो मुझे छोड़ेगी। तो जब भागते भागते गया देखा गाजी अलउद्दीन रो रहे बैठे, तो मैंने कहा भाई क्या हुआ, ये रोशनी कैसे करनी जबका नहीं, मुझे बताओ ये रोशनी कहाँ से, मेरी नौकरी के लाले पड़ जाए अगर किसी ने रोशनी देख ली। तो कहा अभी अभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाद में आए और कहा मियाँ सुबह का नाश्ता हमारे साथ करना है। कह दिया सर मोहम्मद अली जिन्ना उनके वकील बने। कहा एक दफा आप कह रहे हैं
ईमान को जहन्नम रसीद किया है, और जब से इस जेल के अंदर आया तो रोज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की। गाज़ी रब्बी की ये एक जान तो क्या, अगर हर बात के बदले में मुझे रब जान दे दे मैं अपने प्यार का मौला से बर्बाद कर दूंगा। आम आदमी है, लेकिन जब अल्लाह ने कबूल कर लिया। एक ख्वाजा सराफ मैंने आपको वाक्य सुना, देखा तीन आदमी उसके जनाजे को कंधा दिए हुए, और एक औरत है, एक अल्लाह वाले ने देखा उसका, या रब सुभान, जनाजा और कंधा देने वाला कोई नहीं, एक औरत ने कंधा दिया हुआ है। तो उसने कहा भाई तुम्हारे घर में इतना कोई नहीं जिसको कंधा दे सके। उसने कहा मियां मेरी औलाद, लेकिन था अल्लाह ने उसको ऐसा पैदा किया, ये बेईमान हमारे वाले ख्वाजा सराफ ही, तो बेईमान है जानी बदकार के बचे हुए, मैं इनकी बात नहीं करता, ये तो नहीं बेईमान, वो जो अल्लाह ने बस पैदा कर दिया इसकी मेरा कुछ तो नहीं, लेकिन अल्लाह को याद करता। तो ख्वाजा सराफ तो कहा ये ख्वाजा सराफ है सारी दुनिया से नफरत करती थी, तू क्या मालूम, देखिए बंदा नहीं, तो अब मर के अपनी कंधा देने के लिए दिया कि हमारी रिजत क्यों। तो तीन बंदे तो कहीं आस पड़ोस से मैंने पकड़ लिए, जो था कोई नहीं तो मैंने दे दिया, और उसकी माँ की थी कभी नहीं क्या, मैं इसे कंधा दे जा हम इसको दफन करके। रात को उस अल्लाह वाले ने उसी ख्वाजा सराफ को माँ पे देखी बेहतरीन पोशाक के अंदर कपड़ों के अंदर, उससे पूछा भाई तेरे साथ ये मामला अल्लाह ने कैसे किया। फरमाया वो जो लोग मुझे तान तशनी का निशाना बनाते थे, वो जो लोग मुझ पर भव्या कसते थे, मैं अल्लाह के लिए सबर कर लेती थी, अल्लाह ने इस सबर का बदला मुझे जन्नत दे दी। तो इसलिए किसी को ये भी शताब कर रहे किसी को आप कम तर सकते। तो इसलिए इब्ने जोज़ी ने किताब लिखी दिल बी से इबलीस, इबलीस का कर दिया, उसमें बड़े जबरदस्त वाक्यात लिखे हुए कि शैतान कैसे लोगों को गुमराह करते हैं, मौलवी के साथ मौलवी है, पीर के साथ पीर है, तबलीगी के साथ तबलीगी बना होता है, और आम के साथ आम आदमी बना होता है। अब आप देखें आप नेकी का शौक, शैतान को पता है कि नेकी का वारदात नेकी में से नहीं छुड़वा सकता, अब वो क्या करेगा आपको बिदात में मुबतला कर देगा, खुराफात में मुबतला कर देगा। मुहर्रम का महीना आया आपने नए नए रिवाज निकाल दिए, रबीउल अव्वल का महीना है आपने अपने नए नए बिदात रिवाज निकाल दिए, कभी नाफरमानी के नाम पर, कभी किसके नाम पर, कोई मर गया उस पर आपने कोई निकाह के उस पर आपने रस्म और रिवाज निकाल लिया। अब आप है बिदत है नबी की नाफरमानी, लेकिन आप सवाब समझ के कर रहे हैं, ये शैतान ने आपको मना कर दिया, शैतान की चाल। तो इसलिए शैतान की चालों को समझो तो इससे यह बचे। चौथा जिक्र और अस्कार ज्यादा से ज्यादा करो, अल्लाह को याद करो। फरमाया शैतान आदमी के दिल के ऊपर मच्छर की तरह बैठा हो, इसको तंग काटते हैं तंग काटते हैं, जब ये अल्लाह का जिक्र शुरू करते भाग्य चला जाता। और अल्लाह के जिक्र में सबसे बड़ा जिक्र अल्लाह का कुरान, नमाज, दुरूद, ये सबसे बड़े बड़े जिक्र, नमाज पांच वक्त की नमाज ये सबसे बड़ा जिक्र, नमाज के बाद अल्लाह के कुरान की तिलावत ये सबसे बड़ा जिक्र। और मैंने आपसे कहा था कई दफा कहा फिर कहता हूँ कि आप हजरात इस जमाने में अगर पांच वक्त की नमाज की पाबंदी कर लें मस्जिद में बशर्ते मस्जिद में, और कुरान की तिलावत जितना एक पारा आधा पारा कुछ भी नहीं एक सफा कुछ भी या चार पांच आयते, लेकिन मोबाइल से नहीं, आजकल मोबाइल से पढ़ने का रिवाज है, बात करें इसके अंदर मोबाइल से किस किस को उठा ऐसे खोल के पढ़े, इसकी बरकत से अल्लाह आपका मन मुस्लिम बना दे, अल्लाह आपको वली बना दे। लेकिन आओ पांच वक्त की नमाज, नबी अकरम के पास एक शख्स की शिकायत आई फलां ये काम करता है, नबी अकरम फरमाए नमाज पढ़ता है, फरमाए हां, अगर एक दिन ये नमाज इसे गुनाहों से छुटकारा दे तो नमाज सबसे बड़ा, कि कुछ भी हो नमाज के बाबत कोई माफी नहीं, कुछ भी हो जाए नमाज नहीं छोड़ो। तो इंशाल्लाह जैसे आप अभी नमाज में देखो ना ये नमाज की बरकत है ना, आप आए मेरे मदरस में बैठे कितनी बातें आपको पता चल जाती, आप आते जुमे में नमाज की बरकत है कितनी बातें आपको पता चल जाती, ये नमाज की बरकत है